اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم میں ہوں سعید اور آپ دیکھ رہے ہیں سید ورس آج ہم جس سیٹ اپ ہیں ماشاءاللہ آپ سیٹ اپ کا اوور ویو دیکھیں گے جتنا بہترین ماشاءاللہ یہ اپگریڈ ہوا ہوا ہے شاید آپ نے میری پچھلی ویڈیو میں بھی دیکھا ہوگا یہ جن کا سیٹ اپ ہے آپ شاید ان سے اندازہ بھی لگا لیں مگر یہ جتنا چینج ہوا ہے ماشاءاللہ جتنا زبردست اپگریڈ کیا گیا ہے اور جو برڈس اس میں مزید آئے ہیں تو انشاءاللہ ان تمام برڈس کے بارے میں بھی آپ کو بتاؤں گا اور یہ جن کا سیٹ اپ ہے شاید وہ آپ ان کو پہچان بھی گئے ہوں گے مگر ماشاءاللہ جس طریقے سے انہوں نے ویل مینیج کرا ہوا ہے جس طریقے سے انہوں نے اس میں ڈیزائن وغیرہ کیا اور کیجز طریقے میں یہ آپ دیکھ سکتے ہیں ماشاءاللہ سے انہوں نے جو احمد اینڈ سنز ایوری کے نام سے یہ کرا ہے تو آپ پہچان گئے ہوں گے ماشاءاللہ ممتاز بھائی کا سیٹ اپ ہے اور بہت بہترین سیٹ اپ بنایا ہوا ہے اور بہت اچھے برڈس بھی اس سال انہوں نے اپ گریڈ کیے ہوئے ان تمام چیزوں کے بارے میں بھی آپ کو بتاؤں گا ممتاز بھائی صاحب سے ملاقات بھی کراؤں گا کہ اس سال انہوں نے جو نئے برڈس رکھے ہوئے ہیں جو اپنا سیٹ اپ اپگریڈ کیا ہوا ہے کون کون سے برڈس لے کر آئے ہوئے کون کون سی میوٹیشن اس دفعہ انہوں نے بریڈ کروانی ہے کیونکہ ممتاز بھائی کے برڈس کا ہر کسی کو انتظار بھی رہتا ہے جو برڈس انہوں نے لگائے ہوئے تھے پہلے سے ہی کافی ماشاء اللہ سے اچھے انہوں نے پہلے کے بھی اچھے برڈس تھے اور اس سال انہوں نے مزید اپگریڈ کیا ہے تو اس بارے میں بھی بتائیں گے اور ان سے ملاقات بھی کروائیں گے اور جو حضرات جو سیٹ اپ دیکھ رہے ہیں تو آپ تمام دوستوں سے ریکویسٹ ہے ماشاء اللہ ضرور بولیے گا جس طریقے سے انہوں نے برڈس کی کلینک کو صفائی ستھرائی آپ دیکھ سکتے ہیں بہت اچھے طریقے سے انہوں نے ویل مینیج کرا ہوا ہے وینٹیلیشن کا نظام بہت اچھا رکھا ہوا ہے جس طرح خوبصورتی سے انہوں نے آپ دیکھیں یہ پودے وغیرہ لگائے ہوئے ہیں ماشاء اللہ مجھے تو بڑا آؤٹ کلاس اور بہت ہی پیارا آپ لوگوں کو بہت پسند آئے گا اور اس کے بارے میں بتائیں گے بھی ممتاز بھائی سے چلیں آج پہلے آپ کو میں ممتاز بھائی سے ملاقات کروں السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ ممتاز بھائی پہلے تو ماشاء اللہ آپ کو بہت بہت مبارک ہو آپ نے اپنا سیٹ اپ اپ گریڈ کرا ماشاء اللہ سے بہت پیارا بھی لگ رہا ہے اور آپ نے کافی چینجنگ بھی کری ہے پہلے تو آپ ہمارے ناظرین کو اپنا بتائیے سعید بھائی تھینک یو سو ویری مچ آپ میرے پاس آئیں تشریف لائیں آپ نے اپنی قیمتی وقت مجھے دیا اس کے لیے میں آپ کا بہت زیادہ شکر گزار ہوں فسٹ آف آل میں یہی کہوں گا کہ تھنک پازیٹیو بی آپٹیمسٹک میری سوچ تھوڑی سی ڈفرینٹ تھی الحمدللہ میں کراچی کے مختلف سیٹوں میں وزٹ بھی کرتا ہوں ایون دو کہ میں کراچی سے نہیں کراچی کے باہر بھی میں کافی وزٹ ہوئی میری اور پنجاب سائٹ میں ہوئی کیپیسل سائٹ میں ہوئی بہت ساری ڈفرینٹ سائٹ کے اندر ہوئی میری وزٹ ہوتی رہتی ہے تو میرا ایک سوچ تھا کہ میں اپنا برڈ روم کو کچھ اس طریقے سے ڈیزائن کروں اور اس طریقے سے میں ویل مینیج کروں کیونکہ دیکھیں ان کے جب سیٹ اپ پہ جاتا ہوں ان کا دل خوش ہو جاتا ہے میرا ان کا سیٹ اپ دیکھ کے ایون دو کہ جب میں اپنا سیٹ اپ کو دیکھتا ہوں کہ میں فیل کرتا تھا کچھ کمی محسوس ہے کچھ کمی ہے میں ہمارے پاس تو اب میں نے یہ سوچا تھا کہ ہم لوگ نے لاکھوں روپیہ کے برڈ اپنے برڈس کے اوپر انویسٹمنٹ کرتے ہیں نئے نئے برڈ ہم بائنگ کرتے ہیں کیوں نہ ہم اپنے سیٹ اپ کے اوپر بھی کچھ پیسہ انویسٹمنٹ کریں کچھ لک وائز اچھا کریں کیونکہ دیکھیں آپ کا جتنا برڈ روم اچھا ہوگا اور آپ کی برڈ کیپنگ جتنی اچھی ہوں گی تو آپ کی پہچان آپ کی برڈ روم بھی ہے آپ کے برڈ کے ساتھ ساتھ آپ کے برڈ روم کی بھی آپ کی پہچان ہے کیونکہ موسٹلی آپ نے دیکھا گیا ہوگا کراچی کے اندر بہت ایسے بھی لوگ ہیں کہ ان کا برڈ روم بہت ہی اچھا ہے کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جو ان کے برڈ روم بس میڈل ہے اور کچھ لوگ ایسے بھی ہیں کہ ان کے برڈ روم بہت ہی ڈاؤن ہے مگر ان کا ایک پرپز ہوتا ہے کہ صرف ارن دا منی بٹ میرا جو پرپز ہے کہ میں اپنے ساتھ ساتھ لوگوں کی بھی صلاح کروں اپنی بھی صلاح کروں اور اپنے ساتھ ساتھ اپ گریڈ ہوتا رہوں تو یہ میری تھاٹ تھی جو میں نے اس برڈ روم کو اپ گریڈ کیا اور ان شاء اللہ تعالیٰ دیکھیں برڈ روم اپ گریڈ کرنے سے آپ کو دو چیز تین چیز کے بینیفٹ ہے جو یہاں میں ڈیفائن کرتا چلوں دیکھیں پہلا ڈیفائن یہ ہے کہ جب آپ اپنا برڈ روم کو اپ گریڈ کر لیں گے تو جب آپ کی برڈ روم کے اندر لوگ انٹروڈیوس ہوں گے یا کچھ آپ کے مہمان آئیں گے کچھ گیسٹ آئیں گے تو آپ کے ساتھ ساتھ آپ کی پہچان آپ کی برڈ روم بھی ہوگی کہ ہاں آپ نے کس طریقے سے برڈ کو رکھا ہے وہ ساری چیزیں نظر آئے گی دین اس کے بعد آپ جب برڈ روم کو اپ گریڈ کریں گے تو برڈ آپ کا بہت سارے بیماریوں سے بچ جاتا ہے یہ میں نے ایکسیپٹیبل ہے میں نے یہ چیز دیکھا ہے کیونکہ برڈ روم سے آپ کا بہت بڑا رول ہے جو برڈ سے زیادہ ریلیٹڈ ہے فار ایگزامپل آپ کا برڈ روم ڈیسٹنگ ہے پرابلم ہے ٹرے صاف نہیں ہے پانی کا پوٹ گندا ہے بہت ساری ایسی چیز ہے جس سے بیماری برڈ کے اندر انٹروڈیوس ہو جاتی ہے دیکھیے ڈسٹ سے آپ کی آنکھوں کی بیماری ہو جاتی ہے جب آپ کا ٹرے صاف نہیں ہوگا تو اس کے اندر مائٹس کی بیماری آ جاتی ہے جب آپ کے اندر پوٹ آپ کا صحیح نہیں ہوگا تو آپ کے برڈ سکڑے میں بھی چلے جاتے ہیں تو یہ میری تھاٹ تھی کہ میں اپنے برڈ روم کو اس طرح سے ڈیزائن کروں کہ ایک پراپر کنٹرول شیڈ بھی ہو اور ایک سیٹ اپ ایسا ہو کہ لوگ دیکھے کہ بولے کہ ہاں واقعی میں کچھ سیٹ اپ ہے تو ابھی بھی اس میں مزید کام باقی ہے یہ ایک میرا انڈور سیٹ اپ ہے اور میرا اوپر جو سیٹ اپ ہے وہ کنٹرول شیڈ ہے جس میں میں نے پورا ایئر ویلٹینیشن کا بھی خیال رکھا
प्रॉपर मैंने एसी भी लगाया उस बेडरूम के अंदर ताकि मैं अपने बर्ड को एनवायरनमेंट अच्छा दे सकूं, एटमॉस्फेयर अच्छा दे सकूं, यहाँ तक कि मैं अपना ह्यूमिडिटी का बहुत ज़्यादा कंट्रोल किया हूँ। देन उसके बाद बर्ड हर बर्ड ब्रीड करेगा जब आपके पास एनवायरनमेंट अच्छी होगी। तो ये मेरी थॉट थी सैयद भाई। साहब मैं ये पूछना चाह रहा हूँ इस सीज़न के हिसाब से माशाल्लाह से कुछ लोगों ने तो बॉक्स वगैरह लगा भी लिए आपके, मैंने भी इसमें देखा कि बॉक्स वगैरह आपने ले लगाए हुए, और दूसरा ये पूछूंगा कि कौन कौन से नए बर्ड्स आपने अपने सेटअप पे इन करे। जी देखें हर बंदे की अपनी थॉट्स होती है वो ब्रीडिंग सीजन का भी स्टार्ट करें और ना करें। देखिए मेरा जो अपना थॉट है वो मैं सितंबर के मैं बॉक्स लगाऊंगा, तकरीबन ओवरऑल 15 या 20 सितंबर के बाद में लगाऊंगा, क्योंकि अभी बारिशों का सिलसिला है। कभी समटम आप देखते हैं वेदर अचानक से चेंज हो जा रही है, समटम आप देखते हैं आज वेदर इस वक्त जो कंडीशन आपको पता है कि थोड़ी सी गर्मी का फील हो रही है, समटम दो दिन पीछे चले जाएँ तो आपको सर्दी का एहसास हो रहा है और इम्यूनिटी बहुत ज़्यादा शूट हुआ हुआ है। तो इन चीज़ों को देखते हुए बर्ड देखिए बर्ड ब्रीड कराना भी एक आर्ट है। मैं हमेशा यही कहता हूँ कि बर्ड्स आपको खुद बताएगा कि मैं ब्रीड के लिए तैयार हूँ और मैं ब्रीड के लिए करना मतलब कि मुझे माहौल चाहिए, मगर मैं और आप बहुत जल्दबाजी कर जाते हैं, हम मौसम को देखते नहीं हैं, मौसम अप हो रहा है या डाउन हो रहा है, ह्यूमिडिटी क्या अप चढ़ा हुआ है या डाउन चढ़ा हुआ है, हम बॉक्स प्रोवाइड कर देते हैं। बॉक्स प्रोवाइड करने से हमें ये होता है कि इसके अंदर जितना बहुत बड़ा एक रोल है ह्यूमिडिटी का, क्योंकि बर्ड लिंक तो कर जाएंगे मगर क्या आपको ह्यूमिडिटी आपने कंट्रोल किया, क्या आपने अपना टेम्परेचर को कंट्रोल किया, नहीं किया। जब एक मौसम स्टेबल हो जाए ना तो फिर बॉक्स लगाने में अपना ही मज़ा, ब्रीड आने में फिर अपना मज़ा, फिर हम कंप्लेन भी करते हैं कि हमारा बर्ड डेड इन शेल हो रहा है, फिर हम कंप्लेन करते हैं कि हमारा बर्ड फर्टाइल नहीं हो रहा। तो इन वजूहात को भी कुछ लोग देखें तो फिर उसके हिसाब से, क्योंकि हम और आप जल्दी कर जाते हैं बॉक्स लगाने में, क्योंकि इस साल जो मेरा थॉट है मैं आपको क्लियर ही बता दूँ, मैं मोस्टली अब अपने बर्ड से सिर्फ और सिर्फ 3 क्लच लूँगा और कुछ जो सिलेक्टेड बर्ड है उसे मैं 2 क्लच लूँगा, और ना ही मैं कोई भी बर्ड फोस्टिंग करवाऊँगा, मैं उनके बच्चे उन्हीं से पिलाऊँगा। इस साल मेरा ये थॉट्स है और इंशाल्लाह इस साल में कामयाब है। दूसरा सवाल आपका था कि मैंने इस साल कौन से बर्ड इंट्रोड्यूस करवाया और कौन से बर्ड के ऊपर मैं ज़्यादा काम कर रहा हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह इस साल मैंने बहुत सारे डिफरेंट बर्ड मैंने इंट्रोड्यूस करवाया अपने शेड के अंदर और मज़ीद मैं अपग्रेड करता रहूँगा। इस साल मैंने कुछ EACA चैम्पियन बर्ड मैंने अपने शेड के अंदर इंट्रोड्यूस करवाया, जो जॉन जेसिस का भी लाइन है, मोनाल्स का भी लाइन है, स्टीफन पिज़्ज़ा का भी लाइन है। अभी रिसेंटली मैंने टर्कवाइज पसनाडे से भी ब्लू फिशरी लिया, बहुत जल्दी इंशाल्लाह अपने शेड के अंदर जॉन किस की भी ब्लड लाइन मेरे पास आने वाली है। तो इंशाल्लाह ताला और मेरी थॉट्स है कि मैं अपने ऑफलाइन का फीचर मज़ीद से मज़ीद इम्प्रूव करूं। मैं आपको वो पेयर भी दिखाऊंगा जो मैंने इस साल पिछले साल ही मैंने वर्किंग कर लिया था, पिछले साल भी वो बर्ड मेरे पास आ गया था, इस साल मज़ीद मैंने इम्प्रूव किया। और मैंने अब देखें जब आप एक अच्छा बर्ड प्रोड्यूस कर लेंगे, एक अच्छा लाइन प्रोड्यूस कर लेंगे, एक अच्छा फिशरी प्रोड्यूस करेंगे तो आप ऑटोमेटिक आपका ना ऑफलाइन अच्छे में चले जाएंगे। इस साल मेरा थॉट्स है कि मैं अपने तमाम तर ऑफलाइंस को फिशरी में ब्रीड कराऊँ, कुछ वाइल्ड टाइप में कराऊँ, कुछ ब्लू सीरीज़ के अंदर कराऊँ, ताकि मैं एक अच्छा ऑफलाइंस प्रोड्यूस कर पाऊँ। देखिए जितनी क्वालिटी इम्प्रूव करेंगे उतना बर्ड आपका खुद बताएगा कि हाँ इनका नाम और इनकी पहचान इनके बर्ड्स है। देखिए मैं हमेशा ये लफ्ज़ कहता हूँ कि आपकी पहचान आपका काम बताएगा, काम क्या है वो बर्ड है, वो बर्ड बताएगा आपका कि किस लेवल पे आप खड़े हुए हैं और आपका बर्ड का स्टैंड बताएगा कि किस लेवल पे आपने मेहनत किया, आपका वो सारी चीज़ें बताएगा, वो आपका बर्ड बताएगा। मैं अगर मैं अपनी तारीफ़ करूँ या मैं अपनी बड़ाई करूँ वो गलत बात हो जाएगा, मगर बात वो होगा सही जो आपके सामने और आपके पीठ पीछे आपका बर्ड बताए कि हाँ यार ये बर्ड है। दैट्स माई पॉइंट ऑफ दैट। सर माशाल्लाह मुमताज़ भाई आपने जो बातें कही बड़ी प्यारी है, और मैं कुछ जानना चाह रहा हूँ कि आपके पास माशाल्लाह लास्ट टाइम भी काफ़ी अच्छे बर्ड्स थे, जो म्यूटेशन आपने करा, गन फेले भी आपने ब्रीड करवाए पिछले साल, तो इस साल उसमें इसके अलावा भी आपने कुछ अपग्रेड किया हुआ है, क्योंकि मैंने सुना कुछ न्यू म्यूटेशन वगैरह भी आए हुए और आप अपने सेटअप पर भी कुछ और बर्ड्स भी लेकर आए। अभी फिलहाल मुझे आप यहाँ पर कुछ ऐसे बर्ड्स दिखाएँ जो आप कहेंगे कि यार बेहतरीन बर्ड्स हैं मेरे तरीके। इंशाल्लाह मैं आपको दिखा देता हूँ, मैं इस साल मैंने 3 बर्ड इंट्रोड्यूस करवाया अपने शेड के अंदर, इंशाल्लाह वो भी होपफुली मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में दिखाऊंगा। ठीक है, इस साल मैंने येलो फेज ऑफलाइन मैंने अपने शेड के अंदर इंट्रोड्यूस करवाया, पार ब्लू अक्वा ब्लू 2 बर्ड मैंने इंट्रोड्यूस कराया, और अलहमदिल्ला एक अलहमदिल्ला एक बर्ड है जो बहुत यूनिक बर्ड है, एलेड ऑफलाइन अक्वा बर्ड, वो भी मेरे पास अलहमदिल्ला है, मैं वो भी बर्ड इंशाल्लाह आपको शो कराऊंगा, बस नेक्स्ट वीडियो में शो कराऊंगा कि अलहमदिल्ला ये 3-4 सिलेक्शन जो मैंने किया इस साल, काफ़ी हेवी अमाउंट मैंने परचेज़ किया
और कुछ मैंने भी बर्ड मैंने बीबीए से भी मंगाया, जो वो भी इंशाल्लाह मैं आपको शो करूँगा। चले सबसे पहले मैं आपको वो बर्ड दिखाता हूँ जो मेरी एवरी का शान है, मेरी एवरी का जान कह सकते हैं। देखने में तो आपको एक सिंपल फिशर लगेगा, मगर वो बर्ड मेरे लिए बहुत गोल्डन बर्ड है मेरे लिए, और मैं आपको उसका हिस्ट्री बताते चलूँ। वो दो बर्ड जो है, एक AECO चैम्पियन मोनाल बर्ड है, और एक बर्ड जो है उसके अंदर स्टीफन पिज़्ज़ा का फिशरी बर्ड है टर्कोइज के अंदर। मैंने इसको आउट क्लास कराया, इस लिहाज से मैंने करवाया ताकि मैं इसके तमाम तर बच्चे को मैं अपने पास खुद होल्ड करूं, इसके बच्चों को मैं बिल्ड करूं, इसके पर मेहनत करूं, जस्ट बिकॉज ऑफ द शो पर्पस। मैं इसे शो पर्पस के लिए ब्रीड करा रहा हूं, इसके कोई भी बच्चे मैं फोर सेल नहीं करूंगा। और ये तमाम तर बर्ड्स मैं ACP के अंदर या LSP के अंदर या BBA शो के अंदर मैं इसको एग्जिबिट कराऊंगा इंशाल्लाह ताला इस बर्ड से, और मैं अपनी खुद गिराब भी पढ़ाऊँ इम्प्रूव करूँगा, और कोशिश करूँगा मैं अपने डिफरेंट मोटिशन के अंदर लेके जाऊँ। और आपको यहाँ तक एक चीज़ और शेयर करते चलूँ कि मैंने इस साल अपने डन फेलो को भी वाइल्ड टाइप फिशरी में ब्रीड कराया, इस साल मैंने अपने डन फेलोज को भी मैंने मोनाल्स के लाइन से ब्रीड कराया, जो वो भी बच्चे मेरे पास आ चुके हैं, तो वो भी मैं आपको शेयर कराऊंगा, उसकी साइज़, उसकी फीचर, उसकी फेस मास्किंग, उसकी ईच एंड एवरीथिंग देखेंगे तो फिर आप बोलेंगे नो डाउट ये बर्ड खुद कहेगा कि मैं ये बर्ड हूँ इंशाल्लाह। तो होपफुली आप जहाँ से बोलें इंशाल्लाह मैं आपको दिखाने के लिए काबिल हूँ, और मैं इंशाल्लाह आपको वो बर्ड दिखा भी दूँगा। सैयद भाई देखें, आपको ये रिंग नज़र आ रहा होगा, ये मेरी अपनी होम ब्रेड है MA Code 18, ठीक है। इसके जो बाप है ये सामने बैठा हुआ, ये जॉन जैसिस का लैन है FRO 0988 ECO चैम्पियन बर्ड है, ये उसके बेटा है, ठीक है ना। मगर इसके साइज़ देखें, इसके फिशरी मार्किंग देखें। अब मैं आपको यहाँ पर एक चीज़ क्लियर कर दूँ, मैंने ऑलमोस्ट अपने तमाम तर बर्ड को ग्रीन फिशर के अंदर वाइल्ड टाइप के अंदर लेके गया, जो इस साल मैंने ब्रीड कराया। अब मैंने इसके साथ जो पेयरिंग किया वो भी मैं आपको दिखा रहा हूँ, मज़ीद एक चीज़ और इम्प्रूवमेंट। ये देखें ये बर्ड, पहले आप इसकी साइज़ देखें, इसकी लेंथ देखें। अब मैं इसके साथ आपको ये जो ये बर्ड है ना, ये देखें आप, ये BBA का है, स्टीफन पिज़्ज़ा का लाइन बर्ड है ये, ठीक है। ये इसका कोड है, आप चेक कर सकते हैं। अब मैं इन दोनों को पेयरिंग किया जो बॉन्ड हो गया, मैं ग्रीन से ब्लू प्रोड्यूस करूँगा, और मे भी कुछ मुझे ऑफलाइन भी आ जाएगी क्योंकि ये स्प्लिट ऑफलाइन है। अब मुझे जब इससे रिजल्ट आएगा, इसकी जो फिशरी मार्किंग, इसकी फिश स्केल, इसकी बॉडी लैंग्वेज, इसके स्ट्रक्चर जो ऑफलाइन में आएगी, वो मैं आपको अब शेयर करता हूँ, उसके एक ऑफलाइन के बच्चे के भी शेयर करता हूँ, तो आपको और मज़ा आ जाएगा। ठीक है सैयद, सैयद भाई देखें, ये मेरा एक रिज़ल्ट है जो मैंने आपको शो करवाना था, अल्हम्दुलिल्लाह जिसमें मैंने बहुत मेहनत किया। क्रिस्टल वाइट हेड के अंदर फीचर के पर मैंने बहुत काम किया, बहुत ज़्यादा मैंने इस साल मैंने बहुत कॉन्सनट्रेट किया, इसकी फीचर, इसकी फीचर स्केल मार्किंग बहुत इम्प्रूवमेंट है। अब देखें इसके मेन चीज़ है इसकी साइज़, इसकी लाइन, ये देखें सर, ये देखें बर्ड कहाँ से कहाँ जा रहा है। ये बेनिफिट है ग्रीन से पेयर करके जब मैंने इसको ब्लू के अंदर कन्वर्ट किया, मगर मैं आपको बता रहा हूँ कि उस ग्रीन का मेल है, अब फीमेल किसी और के साथ मैंने ब्रीड करवाया तो मुझे ये रिज़ल्ट मिला। ये भी मेरे अपनी रिंग बर्ड है, और इंशाल्लाह इस बर्ड को मैं मज़ीद तैयार करूँगा, इम्प्रूव करूँगा, हो सकता है इस बर्ड को मैं भी शो में लेकर जाऊँगा, क्योंकि इसके स्टैंड, इसकी क्वालिटी, इसकी बीप, इसकी टेल, इसकी आइज, ईच एंड एवरीथिंग। देखिए शो के लिए सबसे मेन इंपॉर्टेंट इसका ये चोज, इसकी आई सराउंडिंग, इसकी हुड की साइज़ होगी, इसकी पैमाइश होगी, देन इसकी ये फिट होती है, इसकी ये साइजिंग होती है। तो आप देखें माशाल्लाह से इसकी मार्किंग चेक करें सर, ये देखें, ये नज़र आ रहा है, ये स्किल फिश मार्किंग नज़र आ रहा है। ये बेनिफिट है ग्रीन से जब हम ब्लू के अंदर कन्वर्ट करते हैं, ब्लू और वाइट टाइप ग्रीन फिशर को किसी भी हायर मोटिशन के अंदर ब्रीड करते, तो ये बेनिफिट है, ये इसका रिजल्ट है। आपको मैंने वो बर्ड भी दिखाया, वो पेयरिंग भी दिखाया, उसका रिज़ल्ट भी मैंने आपसे इंशाल्लाह ताला शो कर दिया। तो ये है, तो ये मेरी तौर से इस साल जो मैं मज़ीद इम्प्रूवमेंट कर रहा हूँ, मैंने अपने वाइल्ड टाइप ग्रीन फिशर को मैंने डन फेलो के साथ ब्रीड करवाया इस साल, और डिफरेंट म्यूटेशन के साथ इंट्रोड्यूस कराया है, वो भी मैं आपसे शेयर कर दूँगा। तो अल्हम्दुलिल्लाह एक छोटा सा वर्किंग था जो मैंने शेयर किया। और देखिए मैं हमेशा लोगों को ये कहता हूँ कि आपकी पहचान आपका बर्ड है, आपका नाम नहीं है,
नाम वतरीजु मनतशा वतजिलु मनतशा, नाम देने वाला सिर्फ रब की ज़ात है, मगर आपका काम बताएगा किस मुकाम पे आप खड़े हैं। थैंक यू सो वेरी मच सर। तो उम्मीद है व्यूअर वीडियो आपको पसंद आएगी। मुमताज़ भाई से हमने कुछ और भी टाइम लिया है, मज़ीद कुछ और भी वीडियोस बनानी है तो उसके बारे में बताएंगे, क्योंकि कुछ आजकल मार्केट में भी फ्रॉड बहुत ज़्यादा होना शुरू हो चुके हैं, क्योंकि महंगे बर्ड्स तो होते नहीं है बाकायदे कि न्यू पेंसर को उसके बारे में पता नहीं होता, बर्ड्स कुछ होता है दे कुछ दिया जाता है, तो उसके बारे में भी बताएंगे उनसे पूछ के कि बर्ड्स की पहचान क्या होनी चाहिए। अगर महंगे म्यूटिशन लेते तो उसके बारे में भी इंशाल्लाह पूछ के बताएंगे। आगे जो सीज़न आ रहा है, अपकमिंग सीज़न है, उसके लिए क्या क्या तैयारी करनी चाहिए और मज़ीद कौन सी मल्टीविटामिन्स वगैरह है जो भी है इंशाल्लाह उसके बारे में भी बताएंगे। तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा, कमेंट में अपनी राय ज़रूर दीजिएगा, मुझे मेरे दोस्त आमिर और मुमताज़ भाई को इजाज़त दीजिएगा। तो इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे, अपना ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफिज़।